Now, students, I am going to explain the last stanza. Please say it. And felt that familiar ache, my childhood fears, but all I said was, see you soon, Amma. All I did was smile and smile and smile. Poet once again saw her mother and was pained to see her mother in this condition. She was very upset by looking at her mother as she was going away and leaving her mother. Her old familiar pain, her childhood fear that she would may lose her mother suddenly came back to her. So she tried to hide her emotions behind her smile. She did not want to reveal her feelings to her old mother and just bade her farewell with a smile. She gave hope to her mother and herself also by saying that they would meet again and kept on smiling. Once again, पोएट जो हैं वो जब अपनी मदर को देखती हैं इस एज में तो उन्हें बहुत तकलीफ होती है, लेकिन अब वो जा रही थी, वो तो पेरेंट्स के घर कुछ दिनों के लिए आई थी, छुट्टियां मनाने के लिए, उनसे मिलने के लिए, लेकिन उनकी भी मैरिड लाइफ है, उनकी भी अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, शी हैज़ टू गो बैक होम। तो अब उन्हें अपनी मदर को छोड़कर जाना ही है। तो वो वापस अपनी मदर को देखती है और वही एक बचपन का डर उन्हें सताने लगता है। स्टूडेंट्स, जैसा कि बचपन में हम जब स्कूल जाते हैं तो थोड़े वक्त के लिए हमें अपने पेरेंट्स से सेपरेट होना पड़ता है, तो उसी तरह से वही बचपन का डर पोएट को सताने लगता है कि कहीं ऐसा ना हो कि आज जब वो अपनी मदर को छोड़कर जा रही हैं तो दोबारा जब वो लौट कर आए अपने पेरेंट्स के घर तो क्या पता उनकी माँ सरवाइव करे या ना करे, कहीं ऐसा ना हो जाए कि वो हमेशा के लिए अपनी मदर को खो दे। एक अनजाना, एक अजीब सा डर उनके मन में रहता है क्योंकि वो अपनी मदर को इस कंडीशन में देख रही हैं। एट 66 एज शी इज़ कंसिडरिंग हर मदर टू ओल्ड। तो उन्हें ये डर लग रहा है कि पता नहीं वो वापस जब आए तो उन्हें अपनी मदर को वापस मिलना पॉसिबल हो या नहीं। तो वो बहुत दुखी हैं, लेकिन फिर भी वो अपने फीलिंग्स को छुपा लेती हैं, वो अपनी मदर को बिल्कुल भी एक्सप्रेस नहीं करती हैं। एक जस्ट होप है उनके मदर में, उनके अंदर, कि वो वापस अपनी मदर को ज़रूर देखेंगी। एक तरफ डर भी है कि पता नहीं नेक्स्ट टाइम वो मिल पाए या नहीं मिल पाए अपनी मदर से, और दूसरी तरफ मन में एक उम्मीद भी है कि नहीं वो मिल पाएंगी। सो शी गेव होप टू हर मदर एंड हर सेल्फ ऑल्सो बाई सेइंग दैट सी यू सून अम्मा। ये एक उम्मीद ही है जो वो अपनी माँ को कहती हैं और ख़ुद को भी दे रही हैं दिलासा कि मैं जल्दी ही आपसे मिलूँगी। हम अपने मदर को अम्मा, अम्मी, माँ, पता नहीं कितने सारे नामों से बुलाते हैं। तो यहाँ अम्मा का मतलब मदर ही है। वो अपनी मदर से कहती है हम जल्दी ही मिलेंगे। ये जल्दी मिलेंगे कहना एक तरह से खुद को भी सांत्वना देना है और मदर को भी। एंड ऑल आई डिड वाज स्माइल एंड स्माइल एंड स्माइल। और वो बस मुस्कुराती हैं, मदर को बाय कहती हैं, और इस तरह से ये पोएम एंड करता है। आप यहाँ नोटिस करें जो फिगर ऑफ स्पीच यूज़ हुआ है, स्माइल एंड स्माइल एंड स्माइल इज़ द एग्जाम्पल ऑफ रिपीटेशन। So now this is the end of the poem. I am going to explain you once again the figure of speech used in the poem. एक बार फिर से हम आपको बता रहे हैं कि पोएम में क्या क्या फिगर ऑफ स्पीचेस यूज हुए हैं। प्लीज़ पे अटेंशन टू इट। फर्स्ट इज सिमिली। सिमिली, जैसा कि हमने आपको बताया है कि जब दो चीज़ों को हम कंपेयर करते हैं और एज और लाइक वर्ड यूज़ हो जाए तो वहाँ सिमिली का यूज़ होता है। इस पोएम में सिमिली दो बार है, एक बार हर फेस एशन लाइक दैट ऑफ ए कॉप्स सेंटेंस में, और दूसरा वैन पेल एज अ लेट विंटर मून। दो बार पोएट ने मदर के चेहरे को कंपेयर किया है, एक बार डेड बॉडी के साथ, एक बार विंटर मून के साथ। तो ये दोनों फिगर ऑफ स्पीच आपके सिमिली के हैं। रिपीटेशन जस्ट वी हैव सीन इन दिस लाइन, स्माइल एंड स्माइल एंड स्माइल, ये फिगर ऑफ स्पीच रिपीटेशन है क्योंकि ये वर्ड बार बार रिपीट हुआ है। Symbols and images is used in trees sprinting, merry children spilling out of their homes। यहाँ पे हमने जो यूज़ किया है trees sprinting, और दूसरा जो winter moon है यहाँ पे, ये दोनों आपके एग्जाम्पल हो गए symbols and images के। trees sprinting ये एग्जाम्पल है पर्सोनिफिकेशन का, पेड़ों को भागते हुए दिखाया गया है, पर्सोनिफाई किया गया है।
इसीलिए ट्रीज प्रिंटिंग इज द एग्जाम्पल ऑफ पर्सोनिफिकेशन. और मेरी चिल्ड्रन इज द एग्जाम्पल ऑफ मेटाफर. मेटाफर इज ऑल्सो अ कंपेरिजन, बट एज और लाइक दैट वर्ड यहाँ यूज नहीं होता है. सो मेरी चिल्ड्रन इज ऑल्सो एन एग्जाम्पल ऑफ metaphor. So these are the figure of speech used in this poem.